अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ टाइफेक्स सिरप करशी का। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसके फ़ायदे और साथ में मैं आपको बताऊंगा इसको इस्तेमाल करने का तरीका। तो सबसे पहला फ़ायदा इसका ये है कि अगर आपको टाइफाइड बुखार है तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका दूसरा फ़ायदा ये है कि अगर आपको बुखार के साथ साथ काली खांसी भी है तो भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका तीसरा फ़ायदा ये है कि अगर आपको बुखार के बाद कमज़ोरी हो गई है तो आप इसको तब भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपकी कमज़ोरी भी दूर कर देगा। इसको इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि आपने एक एक चम्मच सिरप पीना है सुबह दोपहर शाम 3 टाइम खाना खाने के बाद। तो अब वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। अल्लाह हाफ़िज़।